हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल जॉब टू जॉब पर। दोस्तों, आप सभी के लिए एक लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन निकल के आई है। सीआईएसएफ या एससीएम की वैकेंसी निकली 2019 के अंदर। उसका जो फाइनल रिजल्ट है आपका एग्ज़ाम का, वो आपका आउट हो चुका है। ये आपकी कट ऑफ है। ये आपकी इसी हिसाब से आपकी कट ऑफ गई है, आप देख सकते हैं। जनरल की जो आपकी कट ऑफ रही है मेल की, वो रही है आपकी 79.9427। फीमेल की रही है आपकी 76.9378। और जो एलडीसी कैंडिडेट हैं यानी कि आपके डिपार्टमेंटल, उनकी गई है 51.6401। टोटल कैंडिडेट भी आप देख सकते हैं, इसमें बताए गए हैं कि 2045 आपके मेल को जनरल के अंदर, और 257 फीमेल, और 410 आपके जो डिपार्टमेंटल कैंडिडेट है वो पास किए गए हैं। ओबीसी की गई है आपकी 79.9427, और फीमेल की गई है आपकी 76.9378, और एलडीसी कैंडिडेट की गई है आपकी 46.478। जो कैंडिडेट क्वालिफाई किए गए हैं वो कहे गए हैं आपकी 1951 आपके मेल हैं, 143 आपकी फ़ीमेल है, और 206 आपके एलडीसी कैंडिडेट हैं। एससी की जो आपकी कट ऑफ गई है वो गई है आपकी 76.9378। फीमेल की गई है आपकी 72.2045, और जो एलडीसी कैंडिडेट है उसकी गई है आपकी 40.0695। जो आपके कैंडिडेट आपके क्वालिफाई किए गए हैं वो कहे गए हैं आपके 598 आपके गए गए हैं मेल के, 63 आपके गए गए हैं आपके फीमेल कैंडिडेट, और 109 आपके एलडीसी कैंडिडेट आपके पास किए गए हैं। एसटी कैंडिडेट की आप बात कर सकते हैं, तो उसकी जो कट ऑफ गई है वो गई है आपकी 71.3261। फीमेल की गई है आपकी 65.7622, और आपकी एलडीसी कैंडिडेट गई है 33.6962। टोटल कैंडिडेट जो पास किए गए हैं आपके एसटी कैंडिडेट के गए हैं 489, फीमेल के गए हैं 40, और आपकी जो एलडीसी कैंडिडेट है वो गया है 47। एक्स सर्विसमैन की गई है आपकी 36.4422। जो टोटल कैंडिडेट क्वालिफाई किए गए हैं वो गए हैं आपके 54। तो ये आपकी जो कट ऑफ है वो गई है टाइपिंग के लिए। इसके बाद आपका टाइपिंग टेस्ट होगा, उसके बाद आपकी फाइनल मेरिट आपकी आएगी मेडिकल के बाद। तो ये इन्फॉर्मेशन आपको देनी थी। इन्फॉर्मेशन कैसी लगी, चैनल को लाइक सब्सक्राइब करके जरूर बताएं। थैंक यू।